Hello everyone. Hey, very good morning to all of you. Here I am, Abhishek Tiwari, is here with a new lecture of the second lesson of your class 11th CBSC NCERT course, which is entitled "We Are Not Afraid to Die." Students, so this is the second lesson of your book Hornbill, English Hornbill, which we are going to study here. So this is the second the third video and the second lesson which I'm going to provide for class 11th on my YouTube platform. Okay, so, and I saw that the first video which was liked by you very much, thank you for all that. This is the second one, and really I just guarantee you that you will appreciate this video also with the same enthusiasm. So before we move, as it's my custom of myself that to explain, before we go through the explanation, line wise explanation of the chapter, I always try to give you a short summary or a brief summary of the lesson in a really a catchy manner, okay, catchy way. So let's talk about this the summary of this lesson, what exactly this lesson contain. Okay, so the title of this lesson is "We Are Not Afraid to Die If We Can All Be Together." Okay, this is written by Jordan Cook and Alan East. Okay, so students, आपका welcome है हमारे YouTube channel पे, जिसका नाम है अभिषेक तिवारी Total NCERT Solutions. Here students, मैं आपको दूसरा पार्ट या दूसरा लेशन, हॉर्नबिल का दूसरा लेशन प्रोवाइड करने जा रहा हूँ. ठीक है, अभी तक हम लोगों ने एक लेशन कंप्लीट किया था, दो वीडियोस उसके मैंने सक्सेसिव वीडियोस बनाए थे, एंड आई सॉ दैट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स अप्रिशिएटेड दिस, थैंक यू फॉर ऑल दैट. But this is the second lesson which I'm just going to provide you through my explanation, and I really explain you thoroughly all the lines with their detailed explanation. So but students, मैं अभी आपको इसकी summary बताने चल रहा हूँ, इसके बाद फिर हम explanation पर चलेंगे. Okay students, let's talk about it right now. So this is story, we are not afraid to die if we can all be together. You know, by its name it shows, this is really nothing but an inspirational story, okay, of such a exceptional courage which someone family showed in amid the water waves. Okay, so we are not afraid to die if we can all be together. Summary tells about the extreme bravery. Okay, the summary tells about the extreme bravery and skill exhibited by Jordan Cook. Jordan, okay, Cook. So this story, simply the especially why I just emphasized on the name Jordan Cook, because Jordan Cook himself wrote this. This is nothing but an autobiography of his sea voyage, which he turned into a lesson here, which is prescribed in your syllabus. Okay, so this is the nothing but an extreme bravery and a skill exhibited by Jordan Cook. So Jordan Cook's family, okay, and crewmen in it means the other shipmen, those drive the ship and help okay assistant the ship to drive it further. So the crewmen in a war with water and the waves for existence, okay, they all fought against the water and waves for existence. Okay, तो यहाँ पे जो हम स्टोरी पढ़ेंगे, जॉर्डन कुक्स की अपनी एक बहुत ही सराहनीय बहादुरी और उसकी अपनी जो स्किल थी ऐसे वाटर वॉर से लड़ने की, वो चीज़ें इसमें जॉर्डन कुक ने एक्सप्लेन किया है, जिसमें जॉर्डन कुक, उसकी फैमिली, उसका
क्रू मेंबर जितने भी शिप पे होते हैं सभी जो है उनको फाइट करना पड़ता है, कॉम्बैट करना पड़ता है, वॉर करना पड़ता है वाटर के साथ और उसकी वेव्स के साथ. ओके, इन मंथ ऑफ जुलाई इन द ईयर ऑफ 1976, ओके, द राइटर हिज वाइफ मैरी हिज सन, ओके, मैरी हिज सन जनाथन एंड हिज डॉटर सुजैन, ओके, सुजैन शॉर्टली शू एंड जनाथन शॉर्टली जॉन. ओके, सो द जर्नी बिगैन विथ द राइटर मीन्स जॉर्डन कुक, हिज वाइफ मैरी, हिज सन जनाथन एंड हिज डॉटर सुजैन सेट सेल फ्रॉम प्लाईमाउथ. ओके, दे सेट देयर जर्नी फ्रॉम प्लाईमाउथ इन इंग्लैंड to duplicate the round the world journey made 200 years ago by Captain James Cook. Okay, so what did he did, you know, he just repeated or he just tried to duplicate the round the world journey, okay, after 200 years later in the memory of Captain James Cook who traveled all through Europe to Australia and Australian island, okay, via Cape of Good Hope. Okay, so after 200 years later his family, you know, tried to repeat that journey in the memory of that great man. They took the trip in their professionally designed ship, okay, which named Wave Walker. Okay, so they took the trip देयर प्रोफेशनली, उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की, अपनी यात्रा उन्होंने यू नो स्टार्ट किया अपनी खुद की एक प्रोफेशनल डिज़ाइन शिप जिसको उन्होंने महीनों खर्च करके एक शिप डिज़ाइन की थी जिसका नाम था वेव वॉकर. ओके, सो उन्होंने एक वेव वॉकर नाम का एक शिप तैयार किया था एकम्पनीड बाई टू शेलर्स और उन्होंने उसके साथ अपने फैमिली के साथ दो शेलर्स के क्रू मेंबर्स लिए शिप पे. ओके, दोज देयर नेम्स वर लैरी विजिल हु वॉज एन अमेरिकन, वन वॉज लैरी विजिल हु वॉज एन अमेरिकन एंड हर्ब शेलर, ओके, अ स्विस, ओके, एंड सेकेंड वॉज हर्ब शेलर हु वॉज अ स्विस मीन्स फ्रॉम स्विट्जरलैंड टू टैकल वन ऑफ द वर्ल्ड्स coarsest oceans. Okay, they all drive or rode on the ship, their ship over to the you know, over to the world's, you know, worstest ocean, the South Indian Ocean. Okay students, South Indian Ocean is considered as the worstest ocean by the geographers and also the, you know, sea visitors. क्यों ऐसा होता है, क्यों इसको वर्सेस्ट ही कहते हैं? आप ज्योग्राफी पढ़े होते तो आपको ये मालूम होता. ओके, ज्योग्राफी में इस चीज़ का ये कहीं ना कहीं मेंशन किया गया है. ओके, द थंडरिंग 50s, द रोरिंग 60s, ओके, लाइक दिस वर्ड, यू नो, वर्ड्स आर इंट्रोड्यूस फॉर द लैटिट्यूडनल लोकेशंस. ओके, लैटिट्यूडनल लोकेशंस के लिए उस यू नो कंटेम्प्रेरी जो सेलर्स हुआ करते थे ना, जब वो ट्रेड किया करते थे यूरोप के थ्रू और एशिया और बाकी कंट्रीज़ में ऑस्ट्रेलिया के थ्रू, तो वो लोग क्या करते थे, शिप पे जब सामान को लाद के लेके चलते थे तो उन्हें रास्ते में बहुत बड़े, बहुत ही टायरनिकल सी वेव से, सुनामी की तरह सी वेव से गुजरना पड़ता था और वो, ठीक है, 40-50 डिग्री लैटिट्यूड्स के आसपास ना, अगर वो सामान लेके जा रहे होते तो उन्हें अपनी शिप को हल्का करना पड़ता था कुछ सामान को गिरा करके समुद्र में ही. समटाइम यू नो वहाँ पे जो हॉर्स सेलर्स होते थे, घोड़े बेचने वाले, वो अपने घोड़ों को भी वहाँ पानी में गिरा देते थे, इसीलिए उस लैटिट्यूड को हॉर्स लैटिट्यूड भी कहा जाता है. ओके, ज्योग्राफी में ये चीज़ें मेंशन है. सो देयरफॉर यू कैन जस्ट अंडरस्टैंड दैट हाउ यू नो टिरैनिकल द जर्नी थ्रू इंडियन ओशन दैट टाइम इवन लेटर आफ्टर. ओके, क्योंकि बहुत बड़े बड़े तूफान वहाँ पे सी वेव्स देखने को मिलते हैं उस एरिया में. ओके, सो फर्दर यू नो दे टुक द ट्रिप यू नो आफ्टर दैट यू नो सो दिस वे टू टैकल वन ऑफ द वर्ल्ड्स कोर्सेस्ट ओशन द साउथ इंडियन ओशन दे बिगेन देयर जर्नी. ओके, सो इन द फर्स्ट पार्ट ऑफ देयर जर्नी दे
They cross the sea with full of, you know, entertainment and enthusiasm. Later after that, you know, after the Christmas, they felt the tyrannical condition, the horrified condition of sea waves, and they had to fight with these sea waves. Sometimes they lost their, simply strength to fight against, but later, Mary and Jordan Cook's son and daughter, they gave strength to them by their caricatures and some other way. Okay, so this way they fought against without any resources. They fought against the sea waves in amid of the very incredible sea, an ocean. Okay, and finally, as it is said, that nothing is higher than your will. कि आपकी will से, आपकी इच्छा शक्ति से बड़ा कुछ भी नहीं होता है, ना किसी ने खूब कहा है. So this is why, वो लड़ते रहे, उनके अंदर will power था, इच्छा शक्ति थी, और finally वो तूफान गुजर गया और वो अपनी life को save कर पाए उस तूफान से, उस समुद्र महासागर के बीच में. So this is what the journey. Finally they saved their life. Okay, nothing but only riding upon their will power. Okay, the story tells all these things. Okay, and this is going to be a very interesting session, I must say. Through the explanation, you will be easily be able to understand every part of the story very easily. Okay, so without wasting your much of time, students, let's move further toward the explanation. Okay, let's begin it. Aiye story ko start karte hain. Okay, hope you guys like the brief summary of the story, okay, which I just put forward in front of you. Okay, let's move further. In July 1976, my wife Mary, son Jonathan, six years old, daughter Suzanne, 7 years old, and I, means Jordan Cook, set sail from Plymouth, England, to duplicate the round the world voyage made 200 years earlier by Captain James Cook. Okay, so in July, 1976, okay, he began explaining that July 1976 mein my wife Mary, मेरी पत्नी Mary, मेरा लड़का Jonathan, जो 6 साल का था, daughter मेरी Suzanne, जो 7 साल की थी, और मैं खुद, I set sail, हम लोगों ने यात्रा शुरू की, from Plymouth, एक place है England में, वहाँ से हमने journey start की, England से, to duplicate the round the world voyage. ना वो जो पूरी दुनिया को घूमने का जो प्लान 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक ने बनाया था, उसको डुप्लीकेट, उसको रिपीट करने के लिए हमने यात्रा स्टार्ट की. ओके, फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम मैरी एंड आई, अ 37 ईयर ओल्ड बिजनेसमैन, हैड ड्रीम्ड ऑफ सेलिंग इन द वेक ऑफ द फेमस एक्सप्लोरर. And for the past 16 years, we had spent all our leisure time honing our seafaring skills. Okay? So, for the longest time, lambe samay tak, Mary aur main, okay, main ek 37-year-old businessman tha, theek hai, hum dono ne kya kiya, humne lambe samay tak, एक सपना देखा था of sailing in the wake of the famous explorer, means wake means in the memory of the famous explorer, जो एक मशहूर खोजी थे, okay, discoverer थे, उनके उनकी memory में हमने एक सपना देखा था कि हम एक journey करेंगे. And for the past 16 years, और पिछले 16 साल से, we had spent all our leisure time, हमने अपना पूरा खाली समय जो है, दिया हुआ था honing our seafaring skills in British water. Okay, so हमने अपनी
We had spent all our leisure time, हमने अपना पूरा खाली समय बिताया था honing our seafaring skills. Honing means you know better करने में, sharp करने में our seafaring skills. समुद्र में, British sea water में दूर तक जाने के लिए जो हमारी skills थी sea में, उसको हम और better करने के लिए, उसको और sharp करने में हमने अपना time खर्च किया था. A boat wave walker, जो उनकी बोट का नाम था उसका नाम था वेव वॉकर. प्रोफेशनली बिल्ट एक बोट थी, अ 23 मीटर 30 टन वुडन हुल्ड ब्यूटी. ओके, एक यू नो ऑलमोस्ट 23 मीटर लॉन्ग और इसके साथ साथ यू नो 30 टन वुडन हुल्ड. ओके, जो 30 टन की एक वुडन हुल्ड ब्यूटी थी. मीन्स हुल्ड मीन्स यू नो कवर्ड, वुडन कवर्ड एक ब्यूटी थी, एक ब्यूटीफुल शिप थी. ओके, बोट थी, हैड बीन प्रोफेशनली बिल्ट, जो कि प्रोफेशनली बनाई गई थी. एंड वी हैड स्पेंट मंथ्स फिटिंग इट, और हमने महीनों खर्च किए थे यू नो इस शिप को फिट करने में. आउट एंड टेस्टिंग इट इन द रफेस्ट वेदर वी कुड फाइंड, और हमने इस शिप को ना एकदम पुअरेस्ट एंड रफेस्ट वेदर में भी हमने इसको टेस्ट किया था, और ये हमारी टेस्ट में पास हुई थी. सबसे बेकार से बेकार वेदर कंडीशंस में हमने इसको टेस्ट किया था. ओके, द फर्स्ट लेग ऑफ आर प्लान्ड 3 ईयर, ओके 105,000 किलोमीटर जर्नी पास्ड प्लीजेंटली एज वी सेल्ड डाउन द वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका टू केप टाउन. ओके, द फर्स्ट लेग और द फर्स्ट इनिशिएशन ऑफ आवर प्लान्ड 3 ईयर जर्नी, जो उनकी 3 साल की जर्नी का जो पहला राउंड था ना, ऑलमोस्ट 105,000 किलोमीटर की जर्नी, वो बहुत ही प्लीजेंटली यू नो गुजरी, मतलब बहुत खुशनुमा माहौल में गुजरी ना. जब उन्होंने सेल स्टार्ट किया, उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट की थी वेस्ट कोस्ट इंग्लैंड से लेकर के, इंग्लैंड के वेस्ट कोस्ट से अफ्रीका के केप टाउन तक की जर्नी उन्होंने बहुत ही प्लीजेंटली की. दे आर बिफोर हेडिंग ईस्ट, वहाँ से हम आगे बढ़ने से पहले वी यू नो वी टुक ऑन 2 क्रीमैन, वहाँ से हमने आगे बढ़ने से पहले अपने साथ 2 और क्रीमैन, 2 सेलर्स को अपने साथ हम लोगों ने लिया ना. वन ऑफ देम यू नो अमेरिकन लैरी विजल, उसमें से एक लैरी विजल जो अमेरिकन थे, एंड सेकेंड वॉज स्विस हर्ब सेगलर जो है वो दूसरे थे, बट ही वॉज अ स्विस मैन. टू हेल्प अस टैकल वन ऑफ द वर्ल्ड्स रफेस्ट सीज, ओके उन्हें हमने लिया था जिससे कि हम जो है दुनिया के सबसे भद्दे सागर में, ठीक है, आने वाली परेशानियों से टैकल कर सकें, निपट सकें, इसलिए हमने उन्हें अपने साथ से लिया हुआ था. सदर्न इंडियन ओशन, जिस दुनिया के सबसे ज़्यादा रफेस्ट ओशन में जाना जाता है, वहाँ आने वाली प्रॉब्लम्स को डील करने के लिए हमने उनको अपने साथ लिया हुआ था. ओके, सो ऑन आवर सेकेंड डे आउट ऑफ केप टाउन, हमारे अपने दूसरे दिन जो है, सेकेंड डे जो हमारा केप टाउन के बाद जो हमारा दूसरा दिन था चलने पे, वी बिगेन टू इनकाउंटर स्ट्रॉन्ग गेल्स. तो हमने जो है यू नो मीन्स जब उन्होंने अपनी जर्नी को स्टार्ट किया, ठीक है, जर्नी के रास्ते में फर्स्ट डे बेहतर भी था, सेकेंड डे जो था, जब उन्होंने सेकेंड डे की जर्नी स्टार्ट की, वी बिगेन टू फेस, हमने फेस करना शुरू किया स्ट्रॉन्ग गेल्स, स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म्स, तूफान हमने फेस करना शुरू किया. फॉर द नेक्स्ट फ्यू वीक्स, अगले कुछ वीक्स तक, दे ब्लू कंटिन्यूसली, वो हवाएं, तेज हवाएं लगातार बहती रहीं. गेल्स डिड नॉट वरी मी, लेकिन जो गेल्स थी, जो तूफान था, उससे हम परेशान नहीं हुए. बट द साइज ऑफ द वेव्स वॉज अलार्मिंग, लेकिन जो वेव्स की साइज थी, जो धीरे धीरे बढ़ रही थी लहरों की, वो कहीं ना कहीं एक खतरे की घंटी बज रही थी. अप टू 15 मीटर्स, वेव की साइज 15 मीटर तक हो रही थी, एज हाई एज आ मेन मास्ट, इतनी हाई जितनी कि हमारी मेन मास्ट होती है. ओके, यू नो अबाउट मास्ट, द अपर पोर्शन ऑफ द शिप. ओके, शिप में एक ऐसे यू नो लगा होता है पर्दे से ऐसे, तो जो उसका अपर पोर्शन होता है उसको हम मास्ट कहते हैं, अपर पोर्शन ऑफ द शिप. ओके, सो शिप के मास्ट तक ऊंचाई वाली 15 मीटर्स तक की हाई जो है वेव्स चलने लगी. दिसंबर 25 फाउंड अस 33,500 किलोमीटर ईस्ट ऑफ केप टाउन. दिसंबर 25 तक हम
केप टाउन से 3500 किलोमीटर्स दूर थे, ठीक है, पूरब में, ईस्ट में. डिस्पाइट एट्रोसियस वेदर, ओके, मींस भले ही जो वेदर था, ठीक है, वो एट्रोसियस था, ठीक है, भले ही जो है जो वेदर था वो काफ़ी इसको यू नो रफ कह सकते, एट्रोशियस मतलब रफ वेदर था, वी हैड अ वंडरफुल हॉलीडे, लेकिन फिर भी हमने एक अच्छा हॉलीडे बिताया, कंप्लीट विद अ क्रिसमस ट्री. एक क्रिसमस, क्योंकि 25 दिसंबर था तो क्रिसमस हॉलीडे उन्होंने सेलिब्रेट किया क्रिसमस ट्री के साथ. न्यू ईयर्स डे सॉ नो इम्प्रूवमेंट इन द वेदर. न्यू ईयर का डे जो था वो भी सेम वेदर बना रहा, उसमें कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आया. बट वी रीजन दैट, लेकिन हमने ये रीज़न कर लिया दैट इट हैड टू चेंज सून. हमने ये लॉजिक लगाया कि जल्द ही वेदर में बदलाव आ जाएगा, एंड इट डिड चेंज, और ये जो मौसम है ये बदल जाएगा, ओके, फॉर द वर्स, ओके, कि जल्द ही ये जो वेदर है ये बदल करके और भी ज़्यादा बुरा हो, यू नो इट डिड चेंज, मतलब लेकिन वो क्या हुआ, एंड इट डिड चेंज, और जैसा हमने होप किया था वैसे वेदर बदल गया और ज़्यादा बुरा हो गया. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस इज़ द फर्स्ट एक्सप्लेनेशन वीडियो ऑफ दिस लेसन, एंड आई एम जस्ट स्टॉपिंग माई सेल्फ हियर. ओके, नेक्स्ट डे हम लोग इसके आगे स्टडी करना स्टूडेंट शुरू करेंगे. सो वी हैव स्टडीड, ओके, डोंट वरी, वी विल मूव शिप बाई शिप, स्टेप बाई स्टेप, ओके. सो बट द वीडियो, इट्स माई गारंटी दैट यू विल अंडरस्टैंड by every bite of this video, certainly, okay. And at the last, you know, how did you feel this video, okay, how did you like this video, what was your feelings toward, okay, comment me definitely. If you like this video, I request you to please subscribe my channel, okay, and put the bell icon, press the bell icon, okay, so that you can get the other upcoming videos of this lesson, okay. So till then students, you enjoy yourself, stay at home safely, okay, whenever it is necessary come out, otherwise stay at home and enjoy the video lectures. Till then, goodbye, take care.